Hello friends, it's me Alicia and you are watching Study with Alicia. So today friends we will discuss about essay written by JBS Haldane, that is the laws of nature. So what is in that essay? So let us check out. So uh, the phrase a law of nature, इसमें एक phrase की बात की जा रही है, a law of nature, जो कि आजकल हम बहुत रेयरली यूज़ करते हैं हम लोग, क्योंकि हम साइंटिफिक चीज़ों पे डिपेंड हो गए हैं। दैट्स वाई हम ये नेचर का लॉ है, ये ऐसा नहीं बोलते हैं। मॉडर्न किसी चीज़ की हम एक्सप्लेनेशन को देखते हैं, गो थ्रू करते हैं, वहाँ पे किसी के फैक्ट को देखते हैं। तो राइटर ने भी यहाँ पे यही लिखा है, द फ्रेज अ लॉ ऑफ नेचर इज़ प्रोबेबली रेयरर इन मॉडर्न साइंटिफिक राइटिंग। आजकल क्योंकि हम मॉडर्न साइंटिफिक राइटिंग्स को देखते हैं, वो लिखते हैं, सो दैट्स वाई ये जो लॉ ऑफ नेचर है ये कम बोला यूज़ किया जाता है, कम लिखा जाता है। दैन वॉज केस सम जनरेशन अगो, बट बिफोर दिस जनरेशन वहाँ पे ज़्यादा चीज़ें ये देखने को मिलती थी। ये लोग बोलते थे ये तो नेचर का लॉ है इसलिए ऐसा होता है, बट आजकल हम इन चीज़ों को नहीं मानते। ओके, दिस इज पार्टली ड्यू टू वेरी नेचुरल ऑब्जेक्शन टू द यूज ऑफ वर्ड लॉ इन टू डिफरेंट सेंसेस। एक्चुअली लॉ का यूज़ टू डिफरेंट सेंसेस में होता है। एक तो हमने डिफरेंट डिफरेंट लॉज बना रखे हैं, एक तो ह्यूमन लॉ होता है, एक तो नेचुरल लॉ होता है। ह्यूमन सोसाइटीज़ ने जो लॉ बना रखे हैं, जो हमारे कस्टम्स हैं, उनको भी हम लॉ बोलते हैं। तो प्रिमिटिव सोसाइटीज़ में क्या होता था, इन प्रिमिटिव सोसाइटी देयर इज़ नो डिस्टिंक्शन बिटवीन लॉ एंड कस्टम। कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं होता था लॉ एंड कस्टम में। जो उनका ट्रेडिशन होता था वो लोग सेम एज इट इज़ उसको ही लॉ मान लेते थे। देन सम थिंग्स आर डन अदर्स आर नॉट। जो उनका कस्टम होता था, जैसा उनका ट्रेडिशन है वही किया जाता था, और अदर चीज़ें एकदम नेग्लेक्ट की जाती थी, तो वो एकदम लॉ के अगेंस्ट चला जाता था। दिस इज़ रिगार्डेड एज अ पार्ट ऑफ नेचर ऑफ थिंग्स, और इसको नेचर का पार्ट बोला जाता था। एंड जनरली एज एन अनऑल्टरेबल फैक्ट, एक अनऑल्टरेबल फैक्ट भी बोला जाता था। एंड यूजुअली कोई अगर जो ह्यूमन फैक्ट होता है, ह्यूमन लॉ है, वो आप ब्रेक कर सकते हो, बट नेचर का लॉ आप ब्रेक नहीं कर सकते हो। तो जो नेचर का लॉ होता है वो अनऑल्टरेबल होता है। इफ़ कस्टम्स चेंजेस, अगर कस्टम चेंज हो रहे, ट्रेडिशन चेंज हो रहे, द चेंज इज़ टू स्लो टू बी ऑब्जर्व। तो वो जो चेंज है वो बहुत स्लोली ऑब्जर्व होता है अगर कोई ट्रेडिशन चेंज हो रहा है। लेटर ऑन किंग्स एंड प्रॉफिट्स कुड प्रोमलगेट न्यू लॉज। लेटर ऑन जो किंग्स एंड प्रॉफिट मीन्स प्रीचर, जो रिलीजियस प्रीचर्स होते हैं, वो उन्होंने न्यू लॉज को इंट्रोड्यूस करना स्टार्ट किया। ओके, बट देयर वाज नो वे ऑफ रिवोकिंग ओल्ड वंस। तो उन्होंने न्यू कस्टम्स थे वो तो इंट्रोड्यूस कर दिए, बट ओल्ड कस्टम्स जो थे, ओल्ड ट्रेडिशन थे, उनको कोई ब्रेक डाउन नहीं कर रहा था, तब भी ब्रेक डाउन नहीं। इसीलिए जो ये कस्टम में चेंजेस आते हैं ये बहुत ही स्लो ऑब्जर्वेशन के होते हैं। आप इसे लॉन्ग टाइम तक ऑब्जर्व नहीं कर पाते हो, शॉर्ट टाइम में तो बिल्कुल भी नहीं ऑब्जर्व कर सकते हो। दिस द अनफॉर्चुनेट ज्यूज इफ Orthodox staggered under a burden of law which was increased over thousands of years by Ignatius Rabbis। यहाँ पे ज्यूज लोगों की बात की जा रही है, ज्यूज एंड मॉन्क्स की। मॉन्क्स जो प्रॉफिट होते हैं ज्यूज के, जो प्रीचर होते हैं उनके। The Greek democracy made the great and revolutionary discovery that a community and consciously make new laws and repeal old ones। जो ग्रीक डेमोक्रेसी ने क्या स्टार्ट किया, देन रिवोल्यूशन जब हुआ वहाँ पे, तो उन्होंने न्यू डिस्कवरी स्टार्ट करी और उन्होंने न्यू लॉज बनाने स्टार्ट करे एंड पुराने लॉज को तोड़ना स्टार्ट किया, ब्रेक डाउन करना स्टार्ट किया। सो फॉर अस अ ह्यूमन लॉ इज समथिंग विच इज़ वैलिड ओनली ओवर अ सर्टेन नंबर ऑफ पीपल फॉर अ सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम। सो हमें इससे क्या पता चलता है, जो ह्यूमन लॉ होते हैं, सो दैट इज़ बेसिकली जो एक सर्टेन नंबर ऑफ पीपल पे अप्लाई किया जा सकता है, एंड सर्टेन नंबर ऑफ सर्टेन टाइम के लिए हो सकता है। वो उसके ऊपर टाइम का बाउंडेशन होता है एंड पीपल का बाउंडेशन होता है। मतलब सॉरी, एक पर्टिकुलर नंबर ऑफ पीपल्स पे ही अप्लाई हो सकता है एंड कुछ ही टाइम के लिए अप्लाई हो सकता है, क्योंकि आज के जो लॉज हैं वो पहले के टाइम पे लॉज नहीं थे, जो पहले के लॉज थे वो आज ब्रेक डाउन हो चुके हैं, आज के टाइम पे लॉज नहीं। ओके, सो लेट अस गो अहेड। Some people are believe in divine laws, sorry ये बुक में नहीं है आपके। Then laws of nature however are not commanded but statements of fact। जो law of nature है वो कहीं पे भी कमांड नहीं किया गया है, लॉ ने नेचर ने कभी नहीं बताया ये ऐसा होता है, वो हमने नोटिस किया हुआ है और इसको हमने एक फैक्ट मान लिया है, एक स्टेटमेंट हो गया है।
द यूज ऑफ सेम वर्ड इज़ अनफॉर्चुनेट। और हम लॉ ऑफ नेचर के लिए एक और सिमिलर वर्ड का यूज़ करते हैं, सो दैट इज़ अनफॉर्चुनेट, कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो लॉ ऑफ नेचर के रिगार्डिंग हम ये यूज़ करते हैं, जो लॉ ऑफ नेचर ऐसा नहीं होता। इट वुड बी बेटर टू स्पीक ऑफ यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर। और हम इससे अच्छा हम बात करें यूनिफॉर्मिटी ऑफ नेचर के बारे में, कि हम ह्यूमन लॉज तो ब्रेक डाउन कर सकते हैं, पर हम नेचर की यूनिफॉर्मिटीज़ को हम ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेचर में जैसा होता है वो वैसा ही रहेगा, बट हम लोग ह्यूमन लॉ को ब्रेक डाउन कर सकते हैं, बट वी कांट ब्रेक डाउन natural laws. This would do away with the elementary fallacy that a law implies a lawgiver. Interestingly, it might just as well imply a parliament or Soviet of atoms. Soviet of atoms actually here Russia के बात हो रही है, but the difference between the two uses of the word is fundamental. If a piece of matter does not obey a law of nature, it is not punished. एक अगर ह्यूमन लॉ को किसी ने ब्रेक डाउन किया तो उसको पनिशमेंट मिल सकती है, मिलेगी। इवन हमने जो लॉज बना रखे, हमारी पार्लियामेंट ने जो लॉज बना रखे हैं, तो अगर वो कोई पर्सन ब्रेक डाउन करता है तो मे बी, हाँ येस ऑफकोर्स उसको पनिशमेंट मिलेगी। बट अगर नेचर का लॉ ब्रेक डाउन हो रहा है तो उसे थोड़ी कोई पनिशमेंट मिलेगा। इफ़ अ पीस ऑफ मैटर डज नॉट ओबे अ लॉ ऑफ नेचर, एक मैटर है, एक छोटा सा पीस ऑफ मैटर है, कोई भी चीज़, कुछ भी, नेचर का लॉ अगर खुद नेचर अपना लॉ नहीं फॉलो कर रहा है तो भी उसको पनिश नहीं किया जा सकता। ऑन द कंट्री वी से दैट द लॉ हैज़ बीन इनकरेक्टली स्टेटेड, एंड हम ये भी बोल सकते हैं कि लॉ ही इनकरेक्टली स्टेट किया गया है, गलत बोला गया है। इट इज़ क्वाइट प्रोबेबल, ये बहुत ही प्रोबेबल है दैट एवरी लॉ ऑफ नेचर सो फार स्टेटेड हैज़ बीन स्टेटेड इनकरेक्टली। और ये भी ऐसा भी नहीं हो सकता कि सारा नेचर का लॉ इनकरेक्टली ही बोला गया है। सर्टेनली मेनी ऑफ देम हैव, कुछ हो सकता है कि उसमें से कुछ रॉन्गली स्टेटेड किए गए हों। सो नेवरदलेस these inaccurately stated laws are of immense practical and theoretical value। and जो ये नेचर के लॉज हैं, इसके खुद के प्रैक्टिकल एंड थ्योरेटिकल दोनों ही टाइप की बहुत सारी वैल्यूज़ होती है। दे फॉल इंटू टू क्लासेस। नेचर के लॉज टू टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट वन इज़ क्वालिटेटिव एंड अनदर वन इज़ quantitative. Qualitative laws such as all animals with feathers, like qualitative laws वे कि सारे ही animals के पास बी जो फेदर्स होते हैं, जिन बर्ड्स के पास उनकी बीक ज़रूर होती है। एंड क्वांटिटेटिव लॉज लाइक मरकरी की 13 × 596 टाइम डेंसिटी ज़्यादा है वाटर से। वाटर ये जब वाटर का टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस एंड 1 एटमॉस्फेयर प्रेशर होगा। द फर्स्ट ऑफ दीज इज़ अ वेरी गुड गाइड। जो क्वालिटेटिव लॉ है ये काफ़ी अच्छी गाइड है, बट इट वॉज प्रोबेबल नॉट ट्रू इन द पास्ट। पर ज़रूरी नहीं है ऐसा ही पास्ट में हुआ होता होगा। यहाँ पे इतनी सारी बर्ड है कि ज़रूरी है हमने सारे बर्ड्स को देखा हो, एंड इतनी सारी बर्ड्स में हमने सबको तो चेक नहीं किया ना। There are about 100,000 million birds on our planet, and it may well be that 2 or 3 of them are freaks. ऐसा भी तो हो सकता है कुछ उनकी फ्रीक्स हैं, मतलब जो बीक होती हैं जब वो डेवलप हो रही होती हैं तब उनको फ्रीक बोलते हैं। विच हैज़ नॉट डेवलप अ बीक, उनकी कुछ के फेदर्स हैं बट अभी उनकी बीक डेवलप हो रही है पर अभी तक हो नहीं पाई, बट हैव लिव्ड लॉन्ग इनफ टू ग्रो फेदर्स, बट अभी वो जी रहे हैं विथ फेदर्स के एंड विदाउट बीक। तो नेचर का भी एक्सेप्शंस हैं। इट वॉज थॉट टू बी लॉ ऑफ नेचर to that female mammals defined as warm-blooded vertebrates with hair and mammary glands until Professor Crew of Edinburgh found that many cognitively hairless female mice lacked these organs, though they would bear young which other females could then foster। ऐसे बोला जाता है कि जो मैमल्स होती हैं, फीमेल मैमल्स होती हैं, उनके मैमरी ग्लैंड होना ज़रूरी है, उनके हेयर्स होना ज़रूरी है। ऐसा ही होता है अकॉर्डिंग टू लॉ ऑफ नेचर। बट प्रोफेसर क्रू ऑफ एडिनबर्ग ने ऐसा बताया कि कुछ माइस ऐसी देखी गई हैं, ऑब्जर्वेशन किया गया है, जो फीमेल माइस हैं वो भी मैमरी ग्लैंड, उनमें मैमरी ग्लैंड नहीं है एंड उनके जो बॉडी पे हेयर्स भी नहीं है। तो ये भी लॉ ऑफ नेचर का एक्सेप्शन हुआ।
एंड क्वांटिटेटिव लॉज जनरली टर्न आउट टू बी इनएग्जैक्ट। जो क्वालिटेटिव लॉज होते हैं वो तो ज़्यादातर स्टेटमेंट होता है तो ऑलमोस्ट वो राइट होते हैं, बट जो क्वांटिटेटिव लॉज जिसमें हम एग्जैक्टली क्वांटिटी डिफाइन करते हैं चीज़ों की, नेचर की, तो वो कहीं ना कहीं इनएग्जैक्ट हो जाता है, उसकी ज़्यादा चांसेस होती है कि वो इनएग्जैक्ट हो जाता है। दस वाटर इज़ नथिंग डेफिनेट। देख सकते हो वाटर जो है डेफिनेट नहीं है, H2O से मिलके बनता है, कि मिक्सचर है एंड इसके अंदर भी 6 डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेस होते हैं जिससे H2O मिलके बनता है एंड हाइड्रोजन एटम, कभी आपका हाइड्रोजन एटम ज़्यादा हल्का हुआ, कभी ऑक्सीजन ज़्यादा वेट हुआ, तो इसका जो वेट आप करोगे ना तो ये डिफर करेगा। सिमिलरली मर्करी कंसिस्ट ऑफ सेवरल डिफरेंट टाइप्स ऑफ एटम। जो मरकरी है उसमें भी डिफरेंट टाइप ऑफ एटम्स होते हैं मरकरी में। दिस द रेशियो ऑफ डेंसिटीज ऑफ मरकरी एंड वाटर इज़ नॉट फिक्स्ड। तो मरकरी एंड वाटर का जो डेंसिटी है वो भी फिक्स नहीं रहता है। दो इन द केस ऑफ ऑर्डिनरी सैम्पल ऑफ वेरिएशन इज़ टू स्मॉल टू बी डिटेक्टेड। बट जो ऑर्डिनरी सैम्पल्स होते हैं उसमें जो ये वेरिएशंस होते हैं वो इतने ज़्यादा स्मॉल होते हैं कि हम लोग ये डिटेक्ट ही नहीं कर पाते हैं। हम लोग एक क्वांटिटी बता देते हैं इस चीज़ की इतनी क्वांटिटी होगी, बट वो भी कहीं ना कहीं रॉन्ग हो जाती है। बट इट कैन बी डिटेक्टेड। कैसे हम डिटेक्ट कर सकते हैं? इज द वाटर हैपन्स टू हैव बीन टेकन फ्रॉम एन एक्यूमुलेटर कोई जो स्टोरेज में रखा हुआ वाटर हम लें विच हैज़ बीन यूज फॉर सम टाइम, कुछ टाइम से जो वाटर यूज़ हो रहा हो, हम मे भी उस पर और रिसर्च करके उसकी सही क्वांटिटी बता सकते हैं। वी हैव आई बिलीव गेन, सॉरी ये भी मे बी आपकी बुक में नहीं होगा, yes, यहाँ। Now, Jeffrey point out that if a member of observation have been found to conform to a law, it is highly probable that the next one will do so, whether the law is true or not. अब यहाँ पे जेफरी की बात की जा रही है, तो जेफरी बोलते हैं a well verified hypothesis will probably continue to lead to correct inferences even if it is wrong. यहाँ according to जेफरी अगर आपने कोई चीज़ well verified बना दी, किसी का स्टेटमेंट ही दे दिया है, सो इसके बहुत सारे चांसेस है कि वो चीज़ अगर राइट नहीं है तब भी ऐसा लगेगा आपको कि हाँ वो राइट है, वो आपका जो एक्सपेरिमेंट आप कर रहे हो वो राइट ही आपको लगेगा, कॉज उसका स्टेटमेंट पहले से ही दे दिया गया। आप कोई एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, आपको पता चल गया है कि पहले से ही इसका रिजल्ट ये आने वाला है, तो बहुत सारे चांसेस हैं कि आपका रिजल्ट वही आए। This can be proved in detail if it is stated with sufficient exhaustible on the basis of some highly plausible assumption. Thus, we can use that as if principle without denying the existence of natural laws. Okay. Positivist and idealistic have made great play with the fact that many laws of then यहाँ पे yes, पॉजिटिविस्ट एंड आइडियलिस्ट की बात की करते हैं, ये हैव मेड ग्रेट प्ले विद द फैक्ट दैट मैनी लॉज ऑफ नेचर एज फॉर्मुलेटेड बाय साइंटिस्ट। जो ये बहुत सारे लॉ ऑफ नेचर हैं वो साइंटिस्ट ने ही बनाए हैं, टर्न आउट टू बी इनएग्जैक्ट, और जो कि इनएग्जैक्ट आए हैं एंड ऑल मे डू सो, बट दैट इज़ एब्सोल्युटली नो रीज़न फॉर सेइंग देयर आर नो रेगुलरिटीज़। बहुत सारे लॉज सब में एक्सेप्शंस है, सब ऑलमोस्ट लॉज में एक्सेप्शंस है, बट हम ये नहीं बोल सकते ना कि सब में किसी में भी रेगुलरिटी, नेचर में ही रेगुलरिटीज़ नहीं है, नेचर को हम पॉइंट आउट नहीं कर सकते टू विच आर स्टेटमेंट ऑफ नेचुरल लॉ करस्पॉन्ड। One might as well say that because no maps of England give its shape exactly in it has no shape. एक किसी ने बोला कि इंग्लैंड की कोई शेप नहीं है, हम लोग उसको मैप में एक शेप दे देते हैं और एग्जैक्टली उसकी वो शेप नहीं है जब हम उसे चेक करेंगे जा करके। What is remarkable about the laws of nature is the accuracy simple of approximation. One might see 100,000 men before finding an exception to a rule of a man that 2 years। यहाँ पे बात की जा रही है जैसे कि एक जो मैन है वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है, बिकॉज उसके पास 2 ईयर्स हैं, आइज़ हैं, हैंड्स हैं, एंड सेम जो ऐसा लॉ ऑफ फिज़िक्स हमें बताता है, एंड जो ट्री है उसके पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है, तो वो अपने आप को प्रोटेक्ट कैसे करेगा।
देन यहाँ पे बॉयल्स लॉ एंड चार्ल्स लॉ की बात की जा रही है। जैसे बॉयल्स लॉ होता है, बॉयल्स लॉ में ये हमें बताया जाता है कि जो डेंसिटी होती है गैस की, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है उसके प्रेशर से। एंड चार्ल्स लॉ में क्या बताया जाता है कि वॉल्यूम जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है उसके टेम्परेचर से। तो ये भी कुछ हद तक एग्जैक्ट होता है, गैसेस के लिए एग्जैक्ट होता है, जहाँ पे गैस की भी पर्टिकुलरली उसमें वॉल्यूम बहुत नो वॉल्यूम हो एंड हाँ नॉट अट्रैक्ट टू वन अनदर, गैसेस भी एक दूसरे से अट्रैक्ट ना करे, उस कंडीशन में ये काम करेगा। दीज लॉज आर वेरी नियरली ट्रू फॉर गैसेस ओनली। ये जो लॉज हैं ये गैसेस के लिए होते हैं एट ऑर्डिनरी टेम्परेचर एंड एक पर्टिकुलरली टेम्परेचर एंड प्रेशर पे होने चाहिए, ये तभी ये काम करेंगी बिकॉज द मॉलिक्यूल्स ऑक्यूपाई ओनली अ स्मॉल पार्ट ऑफ द स्पेस कंटेनिंग द गैस एंड आर क्लोज इनफ टू अट्रैक्ट वन अनदर ओनली ड्यूरिंग अ वेरी small part of any interval of time. Okay, and most men manage to protect themselves। यहाँ पे ये वो ईयर्स वाली बात बोली जा रही है जो मैंने पहले बता दी थी। जो बहुत सारे मैन होते हैं अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए अपने ईयर्स होते हैं उनके पास, तो वो हम लोग अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेते हैं। बट हाउ प्लांट्स कैन प्रोटेक्ट देमसेल्फ, उनको उनकी ब्रांचेस काटने से तो कोई नहीं रोक सकता ना। इट इज़ वेरी रेयर टू सी कंप्लीट अनम्यूटिलेटेड एंड देयरफॉर कंप्लीटली रेगुलर ट्री। तो बहुत ही कम ऐसे ट्री देखने को मिलेंगे जो बिल्कुल ही अनम्यूटिलेटेड है, जिनको कुछ भी नहीं हुआ है, जिनका किसी ने भी कोई भी ब्रांच नहीं तोड़ा हुआ है, बिल्कुल ठीक ठाक है वो। मेंडल्स लॉ, एक और यहाँ पे मेंडल्स लॉ की बात की जा रही है। अकॉर्डिंग टू मेंडल्स लॉ, अकॉर्डिंग टू विच, जो मेंडल्स लॉ आपने पढ़ा होगा, मेंडल्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन एंड बहुत सारे उनके लॉज हैं, 3 लॉज हैं। एंड तो इसका ये रेशियो बता रहे हैं, पहले का 1:1, इन द सम केसेस किसी में 3:1 आएगा। इन अदर आर थियोरेटिकली ट्रू इज द प्रोसेशन ऑफ डिवीजन ऑफ सेल एंड न्यूक्लिया। तो ये बताते हैं जो 1:1 है ये तो कहीं ना कहीं ठीक हो सकता है, ये ऐसा आ सकता है, पर ज़रूरी नहीं है 3:1 वाला भी ठीक आए। तो ये उसमें भी एक्सेप्शंस ढूंढते हैं। The first condition never holds and the second probably never does, but the exceptions to the first condition are very rare। जो exceptions है first condition से, जैसे 1:1 बहुत rare है कि मे बी 1:1 आ सकता है, बट 3:1 में मे बी ऐसा ना हो। difference in the relative fitness are more important, but even so Mendelian ratios are sometimes fulfilled with extreme accuracy and generally a good rough guide। कि ऐसा मे बी ना हो बट फिर भी एक ठीक ठाक मेंडेलियन का जो रेशियो है वो वर्क करता है। बहुत सारे केसेस में एक्सेप्शंस नहीं देखने को मिलते, क्योंकि हाँ आपके जो रिजल्ट है उसके अराउंड ही रहता है इनका रिजल्ट। जेफरी पॉइंट आउट दैट इन सच केसेस इज much more better is much बेटर टू स्टिक ऑन द थियोरेटिकल लॉ। जेफरी ये भी बोलते हैं कि अभी तक वो इतना ऑब्जर्वेशन पे फोकस कर रहे थे, इतना ज़्यादा ऑब्जर्वेशन पे फोकस कर रहे थे, हर चीज़ के एक्सेप्शंस को ढूंढ रहे थे। तो अब जेफरी क्या बोलते हैं, थियोरेटिकल लॉ भी कहीं ना कहीं हम लोग को थियोरेटिकल लॉ भी मानना अच्छा है। हम लोग क्या करें, थियोरेटिकली भी चीज़ों को मान लें। हम अगर जो चीज़ लिखी हुई है उसे भी हम लोग कहीं ना कहीं मान सकते हैं, थियोरेटिकल लॉ रादर देन ऑब्जर्व डेटा। ऑब्जर्व डेटा से ज़्यादा हम थियोरेटिकल चीज़ों को भी मान सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इफ़ यू आर ब्रीडिंग सिल्वर, अगर आप ब्रीड करवाते हो सिल्वर फॉक्सेस एंड न्यू कलर की वैरायटी है, एक आपके पास न्यू कलर की वैरायटी के फॉक्स है, उन दोनों के बीच में जब आप ब्रीड कराते हो तो हो सकता है 13 नॉर्मल निकले, आपकी 13 नॉर्मल फॉक्सेस निकले एंड 10 न्यू कलर की निकले। यू आर मच मोर लाइकली टू गेट रेशियो ऑफ अबाउट 1:1। तो आपको 1:1 रेशियो मिलेगा। 13:10 मिला है आपको रेशियो, और आपने जो एक्सपेक्टेशन की थी 1:1 की थी। इफ़ यू गो ऑन विद सच मेटिंग, इवन दो इफ़ यू ब्रीड में 1000, अगर आप मेनी थाउजेंड बहुत सारे फॉक्सेस को ब्रीड कराते हो तो शायद उसमें आपको 1:1 भी रेशियो मिल जाए, विल नॉट होल्ड एग्जैक्टली। पर ज़रूरी नहीं है एकदम से आपको एग्जैक्टली ही वही रेशियो मिल जाए। देन द मैथमेटिकल थ्योरी which Jeffrey has developed concerning such cases is particularly beautiful but can hardly be summarized here। तो ये कहते हैं ये मैथमेटिकल थ्योरीज हैं, थ्योरी ऑफ प्रोबेबिलिटी और जो अदर थ्योरीज हैं जेफरीज की, वो हम यहाँ पे समराइज़ करना, बहुत ही ब्यूटीफुली समराइज़ करना मुश्किल हो जाएगा। सो बस यहीं तक आपका ऐसे। सो फ्रेंड्स, थैंक यू फ्रेंड्स, प्लीज़ सपोर्ट मी, लाइक, press like button, subscribe me, thank you so much, bye, take care।